नमस्कार। आज हम खांसने और छींकने के सही तरीकों के ऊपर बात करेंगे, जिसे कि हम रेस्पिरेटरी हाइजीन और कफ एटिकेट भी कहते हैं। सबसे पहले गलत तरीके जो कि आमतौर पर हम लोग देखते हैं, जैसे कि खांसना खुले में इस तरीके से या फिर हाथों में इस तरीके से। इसी प्रकार छींकना खुले में या फिर हाथों में यह गलत तरीके हैं। इनका सही तरीका है, जिसे कि हम प्रॉपर कफ एटिकेट कहते हैं, वह है या तो आपके पास एक डिस्पोजेबल टिश्यू या फिर एक साफ रुमाल हो, जिससे कि आपका नाक और मुंह दोनों कवर हो सके। उसको इस प्रकार लेकर इस तरीके से खांसिए या फिर इस तरीके से छींकिए कि जो नाक और मुंह से आने वाले ड्रॉपलेट्स हैं वो सभी टिश्यू पर जाकर गिरे। और इस प्रकार से हाथ साफ करते हुए आप इसको एक पीले रंग के ढक्कनदार डस्टबिन में डालिए, जिसमें कि पैरों से खुलने वाला हो, पैडल हो। इस प्रकार इसको इस्तेमाल करके फेंकिए ताकि संक्रमण से बचा जा सके, यह संक्रमण दूसरों तक ना फैले। इन सब के बाद आप ज़रूर हैंड सैनिटाइज करें, जिससे कि संक्रमण के चांसेस और भी कम हो जाते हैं। पूरा 20 सेकंड तक आप इसको अपने हाथों पर मलें ताकि हाथ अच्छे से सैनिटाइज हो जाए।